सो एक्चुअली सीन ये है कि हम थोड़ा कंटेंट चेंज कर रहे हैं। कंटेंट की बात तू कर रहा है? अरे साले अपने पिछले वीडियो जाके देख, किसी में कंटेंट नज़र आया है क्या? सो एक्चुअली ये लॉग कल आने वाला था, बट कल घर पे रिलेटिव्स आए थे, इसलिए अपनी लॉगिंग रह गई। बिकॉज रिलेटिव्स मतलब सवाल, सवाल मतलब परेशानी, और आपके भाई को परेशानी बिल्कुल पसंद नहीं है। तो हमने कल लॉगिंग की नहीं, तो डायरेक्ट आज कर रहे हैं। इट्स अबाउट 11 o'clock इन मॉर्निंग एंड वी आर स्टार्टिंग अवर लॉग। तो एक्चुअली सीन ये है कि लास्ट वीक हम गए थे अम्बोली हिल स्टेशन। एक उमदा हिल स्टेशन है, बहुत बड़ा हॉटस्पॉट है, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट। इफ यू वांट टू विजिट, ऊपर क्लिक करें, लिंक मिलेगी आपको और डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। सो एक्चुअली हुआ ये कि वहाँ पे हम गए थे, मतलब एकदम जोश में होश में गए थे। हमने सोचा कि एकदम 3-4 पार्ट्स बनाएंगे मस्त, एकदम ऐसे 4-5 कपड़े विपड़े लेके गए थे, एकदम शॉर्ट्स लेंगे ऐसे वैसे। तो हमने बनाया, पार्ट 1 बनाया एकदम एक्साइटेडमेंट में। सेकेंड पार्ट भी बनाया, मतलब था वैसे एक्साइटमेंट था। थर्ड पार्ट बना लिया, कैसे कैसे करके बना लिया। और लास्ट पार्ट था, फोर्थ पार्ट, मतलब जो एक पॉइंट था, वाटरफॉल था। उस पॉइंट में जाने के बाद पूरी एनर्जी लो, बिकॉज सुबह से लॉगिंग कर रहे थे, और एक तो हम नए लॉगर है, उतना कुछ पता नहीं। तो मतलब एक ही दिन में 3-4 लॉग्स पॉसिबल नहीं थे आपके भाई को, तो भाई ने हार मान ली। और बस वहाँ के मैंने कुछ सिनेमेटिक्स लिए, तो शायद ही आपको पसंद आए, तो जरा नजर। ओके, तो मसला ये है कि भाई डायलॉग ही भूल गए। A few moments later. हाँ, तो ये बात है कि भाई आपका पहले बस ट्रैवल व्लॉग्स बनाता था, बट आज से आपका भाई डेली लाइफ व्लॉग्स बनाएगा, तो चिल आउट। सो मेन 3 पॉइंट्स। फर्स्ट ऑफ ऑल कि लॉग में थोड़ा भाई भाई ज़्यादा ही हो गया, तो वो थोड़ा इग्नोर कर लेना। सेकंड ये कि जो आपके भाई ने बोला था चौड़े चौड़े में आके कि डेली लाइफ व्लॉग्स बनेगा, तो बस मजाक था, दिल पे मत लेना। एंड थर्ड पार्ट इज दैट मेरी थोड़ी हिंदी वीक है, तो एडजस्ट।